नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि मैंने यहाँ पर दो कंपनी का बेस को इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो सोचा छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए मैं तैयार करता चलूँ। और ये अपना आहूजा का SWX 2600 जो कि एक डुअल बेस है। तो यहाँ पर मैंने दो डुअल बेस लगा कर रखा हुआ है आहूजा का, जिसे अपने सेटअप में मैं इस्तेमाल करता हूँ। और जस्ट नीचे में देखें तो प्रोफेशनल के ओरिजिनल बेस 4 सिंगल बेस भी मैं यहाँ पर इस्तेमाल करता हूँ। तो वीडियो का जो मेन टॉपिक रहेगा दोस्तों, यहाँ पर हम लोग साउंड चेक के माध्यम से ये देखेंगे कि कौन सा कंपनी का बेस सबसे बेस्ट बच सकता है, अच्छा साउंड क्वालिटी प्रोवाइड कर सकता है। और बैक साइड में आप लोगों को बताना चाहूँ तो ये प्रोफेशनल के ओरिजिनल बेस है, जो कि कंपनी फिटेड है। पीछे में आपको QR कोड देखने को मिलेगा, जिसे आप स्कैन करके पता कर सकते हैं कि कंपनी का बनाया हुआ ओरिजिनल प्रोडक्ट है। और दोस्तों, वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि मैं वीडियो में किसी भी प्रोडक्ट को गलत बताना नहीं चाहता हूं। किसी भी प्रोडक्ट को मैं यहां पर गलत नहीं ठहरा रहा हूं। दोनों ही प्रोडक्ट अपने स्थान पर सही है, पर दोनों ही प्रोडक्ट को मैं इस्तेमाल कर रहा हूं। तो सोचा छोटा सा वीडियो मैं आप लोगों के तैयार करता चलूँ कि कौन सा बेस बेहतर बच सकता है करके। और यहाँ पर दोनों ही बेस को चलाने के लिए मैंने NX Audio के ओरिजिनल प्रोडक्ट लगा कर रखा है। यह है अपना NX Audio का MT1801 एम्पलीफायर, जिसमें SWX 26 वाट के डुअल बेस को पर चैनल एक डुअल बेस चलाता हूँ। आप यहाँ पर देख पाएंगे, जो कि ओरिजिनल है, कोई फर्स्ट कॉपी या डुप्लीकेट प्रोडक्ट नहीं है। और ये अपना 1601 है MT सीरीज़ का। इसमें मैंने पॉप LD B के 2 बेस पर चैनल चलाता हूँ। बैक साइड में आप लोगों को बताना चाहूँ तो पहले जो साउंड चेक होगा वो लो पास फिल्टर पर हम लोग साउंड चेक करेंगे दोनों ही बेस को। और एक ही सॉन्ग को हम लोग दोनों ही बेस पर चला कर देखेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने लो पास पर रखा हुआ है इस एम्पलीफायर को भी और इस एम्पलीफायर को भी। एक ही सॉन्ग को दोनों ही बेस पर चला कर देखेंगे, तभी पता चलेगा कि कौन सा बेहतर बच सकता है, कौन में ज़्यादा वाइब्रेशन है, ज़्यादा पंचिंग है करके। तो इस चीज़ को आप नोटिस कीजिएगा। और यहाँ पर मैंने क्रॉसओवर नहीं लगाया है, आप वीडियो के माध्यम से देख पाएंगे। स्टूडियो मास्टर के एयर सीरीज़ का मिक्सर है 12 चैनल का, जिस पे ही हम लोग साउंड चेक करेंगे। तो हेडफोन लगा लीजिएगा बेहतर क्वालिटी के लिए। और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, सुनते हैं साउंड चेक।
हरियर पहिले निकरा हरियर हरियर कोलका पहिले हरियर पहिले निकरा हरियर हरियर कोलका पहिले हरियर पहिले निकरा।